सांप ने अपनी चप्पल पे क्या जाए या फिर अपने पैर पे काट लिया होता तो ये जहर कितना से कितना ज्यादा अपने में फैल जाता। आई होप इस वीडियो को देखकर आप समझ ही गए होंगे कि सांप के अंदर पनपने वाला जो जहर है वो कितना कितना ज्यादा और कितना खतरनाक हो सकता है। आप इस वीडियो में बिल्कुल देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो में बिल्कुल पसंद आई हो तो एक बार लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। बने रहिए ऐसी ही अगली वीडियो के साथ।